दोस्तों कैसे हो आप सभी लोग। मैं ब्रिजेश कुमार का फिर हमारे खास यूट्यूब चैनल ब्रिजेश ब्लॉग में स्वागत है। दोस्तों आज हो रहा है हमारे गांव में बारिश बहुत तेज़ी से, और कल शाम को 6 बजे से बारिश हो रही है। अभी 6 बज रहा है, 12 घंटा हो गया पानी बरसे थे दोस्तों। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ गाँव में बरसात हो रही है और कहाँ कितना पानी भरा है दोस्तों। तो दोस्तों बारिश चालू हो गया है। अब गांव में बेहन डाला जाएगा, जो कि धान होता है उसको फुलाकर खेत में छीटा जाता है, फिर उसको बेहन कहा जाता है, तैयार होता है तो उसकी रुपाई होती है दोस्तों। तो बरसात चालू हो गया और रुपाई चालू होगी। ठीक है दोस्तों, कैसा लगा हमारा वीडियो? अगर अच्छा लगा तो एक लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिए। तब तक मिलते हैं नई वीडियो के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।